कल दिल्ली में तो हमारी बात नहीं बन पाई क्लियरली, पर बेंगलुरु में क्या KKR बन पाएंगे गुरु, ये जानने के लिए हमें शाम का इंतजार करना होगा। पर वीवो IPL 2018 की लीग स्टेज की हम बात करें तो KKR है बिल्कुल बीच में। 7 मैच खेल चुके हैं, 7 मैच बाकी, जिनमें जीत हासिल करना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। पर सुनील नारायण की हम बात करें तो उनका पंगा RCB से थोड़ा पुराना है। क्या आपको याद है पिछले साल चिन्नस्वामी पर ही उन्होंने 15 बॉल में 50 रन बनाए थे? क्या उनका जादू आज शाम चलेगा? KKR और RCB के बीच हुए पिछले 3 मैचेस में KKR हमेशा जीती है, तो आज का एडवांटेज होगा हमारे नाइट्स के पास। पर अगर बात करें हमारे पिछले साल के KKR के बोलर्स की, तो इस साल वो ऑक्शन में खरीदे गए थे बाय द रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर। बोलर्स तो खरीद लिए, परिणाम बदल नहीं पाए। रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर को आज शाम एक असली चैलेंज देने के लिए हमारे कोलकाता नाइट राइडर्स को डेथ बोलिंग तगड़ी करनी होगी। अब डेथ ओवर्स में मिच जॉनसन आज शाम बोलिंग करेंगे या नहीं, ये तो सिर्फ वक्त बताएगा। पर अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से रिटायर होने के बाद वो अपनी फिटनेस को कैसे करते हैं मेंटेन, हमने उनसे पूछा और उनके जवाब थे ये। I guess the thing is, let's just try and stay fit, and that's going to the gym for me, going for a run. My family keep me busy, so I'm always on my feet. So it's just making sure that I'm doing those things right at home, and then make sure I prepare by bowling in advance. Don't get over here and start bowling, because that's how you get injured, and you're not going to perform at your best. So it's about preparation, and I'm doing all that preparation. Been bowling 5 weeks in advance, so I guess for me that's the experience that I've got allows me to bowl for 5 weeks and get here and feel in good form. So yeah, it's all those things combined. I always talk about it, but yeah, I think if I was ever to go down that path, it would be an off spinner who bats up the order. But I think my eyesight's getting a little bit off at the moment. So, yeah, I love fast bowling too much. So once I'm done, I think I'll be done. I need more batting time in the nets for a start. I think in the last two and a half years, I've probably batted 3 times or 4 times in a game situation. So there's always opportunities, and like you say, Sonny's done a really good job for KKR, so who knows. कोलकाता नाइट राइडर्स में मिचेल जॉनसन और टॉम करन में से हमेशा एक ही खिलाड़ी दिखता है ऑन फील्ड, पर टीम में रिस्ट्रिक्शंस हो ना हो, यहाँ नाइट क्लब पर कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं। तो अगर हमने आपको मिचेल जॉनसन से मिलाया तो टॉम करन कैसे पीछे रह सकते हैं, हमने उन्हें थोड़ा सा बेहतर जानने की कोशिश की एक अलग अंदाज में। We're in conversation with a young bowler from the Kolkata Knight Riders squad. He was born in South Africa but plays for England. He was brought in as a replacement for Mitchell Starc, but he's proved his mettle early on. This is Tom Curran, and now we have a couple of rapid-fire questions that we're going to be asking him today so that you, the fans of the Kolkata Knight Riders and the fans of Tom Curran, get to know him just that much better. So I have a couple of sentences that you have to complete. Are you ready? I think so. Let's see. Okay. My first sentence is, my parents were... Finished sentence. Great. Simple. The house I grew up in... was so much fun. Yeah? Tell us about it. It was so... I had 2 younger brothers, so, you know, constant ball games, lots of, you know, messing about. Okay. When I was a child, I wanted to... be a cricketer. Always? Always, yeah. It's always been cricket. One thing you don't know about me... I play the guitar. You do? Since yeah. When? Tell us about that. I had lessons as a kid, so it's just a hobby I've carried on. Okay, at night I dream of? All sorts. Crazy dreams. Crazy dreams? Yeah. And do you remember any of them, like the craziest sometimes, ones? Sometimes, yeah. What premise are they mostly in? Oh, everywhere. Everywhere. When I look in the mirror, I see? Myself. It's true, but... When I look in the mirror, depends. Anything deeply philosophical? Nah, not too deep. Just a quick glance and then we're off. We're ready for the day. And on the fashion side of things, I wish I'd never worn...
Crocs. We all know why. I got forced into them. It's not fashionable, but I like. Not fashionable. I like good food. I like people. Mm-hmm. I like traveling. I drive. Mercedes. Ooh. It's my first crush was. My first crush. Mm-hmm. Oof. Who could I say? Maybe Kate Hudson as a young kid watching, what is she in? How to Lose a Guy in 10 Days. I remember watching that and thinking, yeah, she's a bit of me. So you're a rom-com fan then? No, not anymore. Maybe I just got that on as a kid. A book or a movie that changed me? That changed me. Wow, there's some really good films out there. I mean, I wouldn't say there's too many that have changed me, but I've watched some very inspiring films. The last song that I downloaded to my device that I prefer listening to music on? The last song, what's it called? The Eminem one I just actually listened River. To. No, it's actually quite an old song. I heard it at the end of a movie. It is called Guts Over Fear, Eminem. It's a good song. Give it a listen. Tom Curran se baate karte karte, sochi agar hum coffee pee rahe hote, to use ek saath kya kehte? Coffee with Curran? Get it? Bad joke? Okay, bad joke. हम कॉफी विद करण तो नहीं कर पाए पर हमने खाई दाल जलेबी विद पीसी. चलिए आपको कराते हैं मुरादाबाद की सैर विद आवर वेरी ओन पीयूष चावला. Off day doesn't mean that you stay at home, so let's go out and explore my city, Muradabad. हम घर से अभी निकले हैं अपने और we are going to that very famous dal jalebi thing. And this is my ससुराल. We are neighbors basically. तो मेरे पास तो कहने के लिए भी नहीं होता कि मेरी बीवी ससुराल गई है, मायके गई है. बिकॉज वो मायके अपने ससुराल से निकल के अपने मायके आती है और आधे घंटे बाद फ़ोन कर देती है कि यार मुझे ले जाओ घर. तो मेरे पास कहने के लिए भी नहीं होता कि मेरी बीवी मायके गई हुई है. हम लोग आए हैं यहाँ मुरादाबाद के एक बहुत ही फेमस जो कॉम्बिनेशन है दाल और जलेबी, जो कि बहुत ही रेयर कॉम्बिनेशन है. लोगों ने सुना भी नहीं होता और लोग एक्चुअली सरप्राइज होते हैं सुन के कि यार ये क्या खाने जा रहे हैं. लेकिन ये यहाँ का बहुत ही फेमस नाश्ता है और खासियत ये है कि ये किसी रेस्टोरेंट में नहीं मिलता, ये आपको सिर्फ रोड साइड ठेलों पर ही मिलेगा. तो आज मैं भी वहीं पर आया हूँ ब्रेकफास्ट करने. भाई बनाना ज़रा एक पत्ता मेरा भी. तो दाल जलेबी. सो आज जैसे कि मैंने बोला कि मैं चीट डे कर रहा हूँ, तो आई थिंक एक जलेबी तो अफोर्ड कर ही सकता हूँ दाल के साथ, स्पेशली जब ये चीज़ इतनी यमी हो. अमेजिंग. सो नाउ द ब्रेकफास्ट इज ओवर, इट्स टाइम टू रिलैक्स ऑन एन ऑफ डे. लाइव आईपीएल मैच के दौरान स्टेडियम में कितना शोर होता है ये तो आप जानते ही हैं. और ऐसे में भी हमारे अंडर 19 के सितारे शुभमन गिल और शिवम मावी एक दूसरे के साथ एकदम आसानी से कम्युनिकेट कर लेते हैं. तो ऑफ फील्ड हमने उनकी ये केमिस्ट्री थोड़ी टेस्ट करनी चाहिए और उनकी लिसनिंग स्किल्स को चैलेंज किया इस इंटरेस्टिंग गेम के साथ. वेलकम टू द विस्पर चैलेंज. हम आज हैं शुभमन गिल और शिवम मावी के साथ और हम लाए हैं एक बहुत ही यूनिक टाइप का चैलेंज. अब करना क्या है, मेरे पास कुछ गाने हैं इस फोन पर और आपको लगाने हैं ईयरफोन्स ताकि आपको बाहर की आवाज़ सुनाई ना दे. दूसरे कंटेंटर को गाना डिसाइड करना है अपने मन से, कोई भी हो सकता है. हमने डिसाइड किया है पंजाबी ऑफ बिफोर वी स्टार्टेड शूटिंग दिस, हमने डिसाइड किया कि हम पंजाबी गाने करने वाले हैं. तो आपको माउथ करना है कौन सा गाना आप गा रहे हो, या बताना है, या एक्टिंग करनी है, या गा सकते हो. दूसरे प्लेयर को सुनाई नहीं देगा कुछ और अगर उसने गेस कर लिया तो एक पॉइंट, गेस नहीं किया तो नो पॉइंट्स. सिंपल है, ठीक है. तो शिवम आप शुरू कर रहे हो, ठीक है तो लगा लीजिए, मैं गाने बजा देती हूँ. ठीक है तो हमने गाना बजा दिया. शिवम आपको कुछ सुनाई दे रहा है? नहीं. ओके, आप कौन सा गाना पहले देने वाले हो? हाय गद्दियां दे
ਫਿਰ ਸੋਤੇ ਛੱਡੀਆਂ ਜੱਟ ਨੇ ਵੀ ਨਜ਼ਰਾਂ ਤੇਰੇ ਉੱਤੇ ਗੱਡੀਆਂ ਹਾਈ ਐਂਡ ਸਭ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਇੱਕ ਵਾਰ ਨਹੀਂ ਲਾਸਟ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਓਕੇ ਹਾਰ ਮੰਨ ਲਈ ਬੋਲ ਐਸ ਬੋਲ ਆਈ ਕੁਇਟ ठीक है शिवम आपकी बारी बदला लेने का चांस आपको मिलने वाला है नाजा करता हूँ नाजा ठीक है रेडी नाजा आगे है नाजा मुंह खोल के बोल दो ना अरे इतना ही है उसमें ऐसे ही है थोड़ा ऐसे कुछ एक्टिंग कर लो ना ऐसे एक्टिंग में समझ जाएगा पूरा हां तो वही समझा एक्शन ऑप्शन कर थोड़े नाजा गुच्ची रमानी पिछे रोल दी जवानी चेक कर दी है कुछ तो बोलो कुछ तो बोल ਕੀ ਹੈ ਗੁੱਚੀ ਹੈ ਰਮਾਨੀ ਪਿੱਛੇ ਰੋਲ ਦੀ ਜਵਾਨੀ ਚੈੱਕ ਕਰਦੀ ਹੈ ਵਰੰਡਾ ਵਾਲੀ ਟੈਗ ਆ ਜਾ ਦੱਸਾ ਤਾਂ ਤੈਨੂੰ ਸੋਹਣੀਏ ਨਹੀਂ ਫੈਸ਼ਨ ਹੈ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਤੇਰੇ ਯਾਰ ਦਾ ਤਾਂ ਵੱਖਰਾ ਸਵੈਗ ਨਹੀਂ ਆਈ ਕੁਇਟ ਬੋਲ ਵੱਖਰਾ ਸਵੈਗ ਥਾ ਵੱਖਰਾ ਗੁੱਚੀ ਹੈ ਰਮਾਨੀ ਪਿੱਛੇ ਰੋਲ ਦੀ ਪਹਿਲੇ ਲੱਗ ਰਹਾ ਥਾ ਮੈਨੂੰ ਸੱਚੀ ਲੱਗ ਰਹਾ ਥਾ ਪਹਿਲੇ ਅੱਛਾ ਠੀਕ ਹੈ ਚਲ ਇੱਕ ਔਰ ਲਾਸਟ ਵਾਰ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਸ਼ੁਕਰ ਜੀਤ ਗਏ ਬਟ ਫਿਰ ਵੀ ਥੋੜਾ ਟਰਾਈ ਕਰ ਲਈ ਕੌਣ ਸਾ ਗਾਣਾ ਆਪਣੇ ਸੋਚਿਆ ਇੱਕਦਮ ਤਗੜਾ ਵਾਲਾ ਪੰਜਾਬੀ ਗਾਣਾ ਲੱਗਦੀ ਨਾ ਹੋਰ ਦੀਆ ਲਾਈਕ ਉਹ ਕਿਹਾ ਤੋੜ ਗਿਆ ਫਸ ਗਿਆ ਹਮ ਤੋਂ ਫਸ ਗਿਆ ਫਿਰ ਸੇ ਲੱਗਦੀ ਨਾ ਹੋਰ ਦੀਆ ਪੰਜਾਬੀ ਗਾਣਾ ਹਾਂ ਲੱਗਦੀ ਨਾ ਲੱਗਦੀ ਅਬ ਉਹ ਐਸੇ ਕਿਵੇਂ ਬਤਾ ਸਕਦਾ ਹਾਂ ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਬਤਾ ਸਕਦਾ चिन्न स्वामी के इस प्लेइंग फील्ड पर हमारे नाइट्स को आज शाम करनी होगी कड़ी मेहनत पर अगर पिछले 7 मैचों से हम कुछ सीखे हैं तो वो है कि कप्तान डीके करते हैं एक्सपेरिमेंट्स और उनमें से कई एक्सपेरिमेंट्स होते हैं सफल नाइट क्लब हम है बेंगलुरु के चिन्नस्वामी स्टेडियम पर जहां पर आज शाम होने वाला है आरसीबी और कोलकाता नाइट राइडर्स के बीच एक बहुत ही महत्वपूर्ण मैच अब वो कहते हैं ना ज्ञान जो है वो बांटने से बढ़ता है और हमारे केकेआर की टीम में पीसी युवा बोलर्स को तो गाइड करते ही है पर मुरादाबाद के एक अकेडमी में वो युवाओं को भी अपने बोलिंग के सीक्रेट सिखाते हैं दिस गेम हैज गिवन मी एवरीथिंग This is the time to give it back to the game now. And this is the place in Muradabad where I, you know, come for practice and for my training and everything. And I can say that this is one of the most beautiful ground in whole of Uttar Pradesh. And I just love spending time here, my evenings here, whenever I am in my hometown. Hi, Knight Riders. This is how I spend my off day. Hope you enjoyed it. See you soon during the season. KKR है तैयार नाइट क्लब पर हमने हमारे नाइट्स के बारे में तो बहुत बातें कर ली पर अब बारी आती है फैंस के बारे में बात करने की हैशटैग फनाटिक्स पे हम आज आपको मिलाने वाले हैं एक ऐसे कोलकाता नाइट राइडर्स के फैन से जिनके पास है एक बहुत ही स्पेशल मैसेज हमारे फेवरेट नाइट्स के लिए जीतेगा
और इसी के साथ हमारा आपसे विदा लेने का समय आ गया है। अगर आप हैशटैग फनेटिक्स पे फीचर करना चाहते हो तो हमें ट्वीट करना ना भूले यूजिंग हैशटैग नाइटक्लब। पर यहाँ चिन्नस्वामी तैयार हो रहा है एक महामुकाबले के लिए आरसीबी और कोलकाता नाइट राइडर्स के बीच, और उसे तैयार करने के लिए हमारे ग्राउंड्समैन की सवारी है ये। पर नीतीश राणा के पापा की सवारी के पीछे की कहानी क्या है, आइए आपको सुनाते हैं। पहले पापा ने, मैं बहुत छोटा था, बहुत ही छोटा था, मतलब मेरे को एक, अगर आप वो एक उतना छोटा था मैं कि एक बात अगर आप मुझसे पूछो कि कोई उस टाइम की एक बात याद है तो बता, सिर्फ एक ही बात है। मेरे डैड ने मुझे बोला था कि बेटा मैं चाहता हूँ कि तू इतना बड़ा प्लेयर बने कि तू मेरे को एक गाड़ी खरीद के दे एक ड्राइवर के साथ, और वो गाड़ी का नाम मर्सिडीज बोला था। तो पहला ही जैसे ही उसे चांस मिला ये कि भाई मैं इतने में गया हूँ और मेरा अब पैसे का कोई दिक्कत नहीं है, तो बिना कुछ बताए इसने वहीं से फोटो भेजी मैंने मेरे को। मैंने इसको फ़ोन किया, मैं कहा भाई नीतीश क्या किया ये, मेरे पापा आपके लिए गाड़ी ली, और आके मेरे को चाबी दे दी, मेरे चरण छू लिए, दिल आपके लिए ये। मेरे पास ऑप्शन बहुत सारे थे, मेरे को पर्सनली भी बहुत सारी गाड़ियाँ पसंद है, लेकिन मैंने सोचा था कि अगर कोई बड़ी गाड़ी लूँगा फर्स्ट तो वो मर्सिडीज़ लूँगा अपने डैड के लिए, क्योंकि मेरे डैड को बहुत पसंद थी मर्सिडीज़, तो एक ये बहुत बड़ा रीज़न था कि मैंने सिर्फ और सिर्फ मर्सिडीज़ ली।